100 कवि 100 कविताएं, इस कवि पाठ श्रृंखला में आज आप सुनिए हिंदी की सशक्त, सुपरिचित और पूरी तरह चर्चित कवित्री अनामिका चक्रवर्ती की कविता। इसका शीर्षक है जूड़े पे खट्टी गंध की तरह। धूप से सनी हुई दोपहर मेरे पसीने से अपना चेहरा धोती है और पसीने के नमक से उसका चेहरा दमक उठता है। धूप से सनी हुई दोपहर मेरे पसीने से अपना चेहरा धोती है और पसीने के नमक से उसका चेहरा दमक उठता है। अपने दमकते चेहरे पर एक लाल टीका लगाते हुए ओढ़ लेती है शाम का आंचल। उस आंचल में सितारों से होती है जरदोजी की कढ़ाई। धूप से सनी दोपहर मेरे पसीने से अपना चेहरा धोती है और पसीने के नमक से उसका चेहरा दमक उठता है। अपने दमकते चेहरे पर एक लाल टीका लगाते हुए ओढ़ लेती है शाम का आंचल। उस आंचल में सितारों से होती है जरदोजी की कढ़ाई। शाम जितनी ढलती रात में सितारों की चमक उतनी ही बढ़ जाती है। शाम जितनी ढलती रात में सितारों की चमक उतनी ही बढ़ जाती है और इन तीनों वक्त की भागीदारी में होती हूं मैं शामिल। शाम जितनी ढलती रात में सितारों की चमक उतनी बढ़ जाती है और इन तीनों वक्त की भागीदारी में होती हूं मैं शामिल। अपने सपनों को बचा लाती हूं, अपने सपनों को बचा लाती हूं रात के सिरहाने तक। दिन भर यहां वहां खोजते खोजते बार बार ढीले होते जूड़े में कांटे की तरह कसकर। शाम जितनी ढलती रात में सितारों की चमक उतनी बढ़ जाती है और इन तीनों वक्त की भागीदारी में होती हूं मैं शामिल। अपने सपनों को बचा लाती हूं रात के सिरहाने तक। दिन भर यहां वहां खोजते खोजते बार बार ढीले होते जूड़े में कांटे की तरह कसकर। उतार देती हूं अपनी पिंडली और एड़ी के दर्द को कलफ लगी साड़ी की तरह बिस्तर पर। उतार देती हूं अपनी पिंडली और एड़ी के दर्द को कलफ लगी साड़ी की तरह बिस्तर पर, जिसकी कलफ पहले ही उतर गई हो। उतार देती हूं अपनी पिंडली और एड़ी के दर्द को कलफ लगी साड़ी की तरह बिस्तर पर, जिसकी कलफ पहले ही उतर गई हो। कमर पर कसे गए आंचल से जिससे पोंछा था मैंने कई मुट्ठी गीले हाथों को। कमर पर कसे गए आंचल से जिससे पोंछा था मैंने कई मुट्ठी गीले हाथों को। उतार देती हूं अपनी पिंडली और एड़ी के दर्द को कलफ लगी साड़ी की तरह बिस्तर पर, जिसकी कलफ पहले ही उतर गई हो। कमर पर कसे गए आंचल से जिससे पोंछा था मैंने कई मुट्ठी गीले हाथों को। निकाल देती हूं जूड़े से कांटे को। निकाल देती हूं जूड़े से कांटे को और फैला देती हूं मोर पंख की तरह बालों को पूरे तकिए पर। निकाल देती हूं जूड़े से कांटे को और फैला देती हूं मोर पंख की तरह बालों को पूरे तकिए पर। धीरे धीरे नींद सोखती है बालों की नमी से नमक।
धीरे धीरे नींद सोखती है बालों की नमी से नमक, जिसे धूप से सनी दोपहर छोड़ गई थी मेरे जूड़े में खट्टी गंध की तरह। धीरे धीरे नींद सोखती है बालों की नमी से नमक, जिसे धूप से सनी दोपहर छोड़ गई थी मेरे जूड़े में खट्टी गंध की तरह। मगर हर दिन की तरह नींद में नमक कम ही पड़ जाता है और रात बड़ी बेस्वाद सी गुजरती है। मगर हर दिन की तरह नींद में नमक कम ही पड़ जाता है और रात बड़ी बेस्वाद सी गुजरती है। सुबह तक मैं फीकी फीकी सी करती रहती हूं कोशिश, जिंदगी की हांडी में नमक स्वादानुसार डालने की। सुबह तक मैं फीकी फीकी सी फिर करती हूं कोशिश, जिंदगी की हांडी में नमक स्वादानुसार डालने की। धीरे धीरे नींद सोखती है बालों की नमी से नमक, जिसे धूप से सनी दोपहर छोड़ गई थी मेरे जूड़े में खट्टी गंध की तरह। मगर हर दिन की तरह नींद में नमक कम ही पड़ जाता है और रात बड़ी बेस्वाद सी गुजरती है। सुबह तक मैं फीकी फीकी सी फिर करती हूं कोशिश, जिंदगी की हांडी में नमक स्वादानुसार डालने की। धूप से सनी हुई दोपहर मेरे पसीने से अपना चेहरा धोती है और पसीने के नमक से उसका चेहरा दमक उठता है। अपने दमकते चेहरे पर एक लाल टीका लगाते हुए ओढ़ लेती है शाम का आंचल। उस आंचल में सितारों से होती है जरदोरी की कढ़ाई। शाम जितनी ढलती है रात में, सितारों की चमक उतनी बढ़ती जाती है, सितारों की चमक उतनी बढ़ती जाती है।